All the juppies and puppies. So yeah, we'll start with the producers. Bhushan sir, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे सत्यमेव जयते, you know, ऐसा अपनी life में ये philosophy कितना अपनाते हैं? Because सच्चे मन से काम करते हैं और result की परवाह नहीं करते कुछ ऐसा? See, actually, whenever you are working, आपको सच्चे मन से ही काम करना चाहिए, तभी you will get the achievement which you are looking for. तो और ये title भी उसी चीज़ को मतलब बयान करता है कि It's a very true film. मतलब सत्य में विजयते जिस तरीके से इसमें टाइटल जब मैंने स्क्रिप्ट सुनी थी तो दे हैड टाइटल इन माइंड कुछ ऑप्शंस थे लेकिन ये टाइटल वाज व्हेन दे टोल्ड मी तो मैंने कहा ये टाइटल इज एप्ट फॉर दिस फिल्म एंड देन वी गॉट दिस टाइटल थैंक्स टू मिस्टर आमिर खान प्रोडक्शन फॉर गिविंग अस दिस टाइटल सो इट्स बहुत मायने रखता है एक्चुअली ये टाइटल Nikhil sir, this one's for you. You know, collaborating, partnering with T-Series one more time. और इतनी सारी speculation पहले से है, curiosity है कि ये एक बार वापस से धमाका करेगी. What do you have to say on this partnership? Hello, yeah. No, I just want to say that I mean I'm very fortunate. I have known Bhushan ji and his family for the last 2005, 2006 when we started working on Salamesh together. And this is a tough film to make. I mean, primarily because it's Milap is there, I am there, and for us to get the film going was a little difficult. But I made one phone call to Mr. Bhushan Kumar, and I told him, "Sir, ye picture banani hai," and he said, "Okay, let's start." You know, so I owe Bhushan ji a lot. I owe Bhushan ji a lot for supporting ME Entertainment, for being the kind of person that he is. Everything. I mean, the way when he decided that the music of this film needs to be this, the kind of music that you're seeing in the film, Dilbar. Yeah. There we have a great song by Rochak called Paniosa. We have another superb song by called Tajdar Haram. Mm-hmm. I mean, he's done things which I didn't even know. Atif Asanga song. I didn't know Atif Asanga song till Bhushan ji sent me the track, and he said Atif ne gana ga liya. I said when did he say? He said maine karwa liya. You know, so. Even when Milap made us hear the script, John, myself, Manoj, all of us, it was out and out drama, right? It was an out and out drama. And Bhushan ji called me and said, "Yar, isme action dalna hi chahiye." And he just, I'm not going to tell everybody, but increase the budget and said, "Action dalo, isme action dal do." You know, so I'm very very glad that he's. And the result is for us to see, and humne bahut pasand kiya. Taliya ho jaye, yar, come on, one more time, ladies and gentlemen. For Satyamev Jayate, coming to the director, the captain of the ship. Sir, writing ki agar baat karein, jo dialogues aise dhansu wale likh dete ho, maine yahi baat kari hai logon se, kare yaar, iski personality se bade hatke hote hain kai baar. So how do you manage all that, yeah? All that, aisa ye punches aa rahe hain aur asli literal punches aa rahe hain. We ask him this question every day. Every day we ask him, yaar, yaar, zyada ho gaya yaar, kam. That 56 inch ka jigra, you know, utni si goli. And please tell us something about the dialogues and the, of course, the direction. Well, till today, aaj tak mere paas baazi jeetne sirf dialogue baazi thi. Ye is baar Nikhil, Bhushan sir, John, Manoj sir, Aisha, Monisha ma'am, Madhu ma'am, MA ne mujhe mauka diya ke डायलॉग बाजी के साथ थोड़ी एक्शन बाजी भी कर लूँ इस फिल्म में और आई वांट टू थैंक फ्यू पीपल मैं हमेशा कहता हूँ जॉन और मनोज सर ने अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी चैरिटी फिलैंथ्रोफी कर ली है ये पिक्चर के लिए हाफ बोल के उन्होंने मुझे मौका दिया मेरी स्क्रिप्ट को मौका दिया मेरी फिल्म में एक्टिंग करने के लिए राज़ी हुए राज़ी से थैंक यू अमृता ऑल्सो एंड आयशा एंड भूषण सर एंड एंटायर टी सीरीज फॉर सपोर्टिंग But Nikhil Advani, Monisha Advani, Madhu Bhojwani and the team of MA, they are my family. The first person who heard this script ever was Monisha Advani. And Monisha Advani, without even asking her brother, said, "Main ye picture produce kar rahi hu." Nikhil is abhi tak aise khada hai ki ye ki behan ka pyar matlab mehenga na pad jaye. Lekin Satyamev Jayate is because and also few people like Meenakshi, who is John's manager, Sayukta. चावला जो नीरजा और परमानु की सुपर हिट राइटर है उन्होंने बहुत साथ दिया आई एम रियली ग्रेटफुल टू ऑल ऑफ देम ही शेयरिंग द ब्लेम विद यू संयुक्ता बाय द वे संयुक्ता आफ्टर इज्जत की रोटी दिस इज ईमानदारी का पराठा ऑलराइट दिस वन्स फॉर द एक्ट्रेसेस ओवर हियर द गॉर्जियस लेडीज यू नो ऐसे स्टॉलवर्ट्स के साथ और ऐसे सुपर डुपर हिट स्टार्स के साथ जब अपनी जगह बनाना होता है सो हाउ डिफिकल्ट इज दैट अमृता एंड आयशा ये साल मेरे लिए काफ़ी पेट्रियोटिक रहा है राज़ी उसके बाद सत्यमेव जयते और मैं बस यही कहना चाहूँगी कि
इन सभी लोगों के साथ काम करके बहुत मजा तो आया, लेकिन इट बिकम्स अ लाइफ एक्सपीरियंस, लर्निंग एंड अनलर्निंग अ लॉट ऑफ थिंग्स. सो फॉर मी इट वॉज अ जॉय राइड. और जैसे कि मिलाप के बारे में मैं कहूँगी, वैसे आपको काफी सारे पंचेस दिख रहे हैं, लेकिन ही इज द मोस्ट स्वीटेस्ट हगेबल गाय दैट यू कैन एवर मीट, आई थिंक. दैट्स इट. ऐसा नहीं कि कहीं अचानक से उठे और धुरुम. नेवर नेवर. नहीं होता. आयशा, योर व्यूज ऑन द सेम. आई वुड लाइक टू से दैट इफ व्हेन यू हैव एक्टर्स लाइक मनोज सर एंड जॉन, दे मेक योर जॉब सो इजी. लाइक नॉट फॉर वन डे डिड आई फील जॉन इज प्रोबब्ली द इजीएस्ट एक्टर यू कैन वर्क विद. सेम विद मनोज सर. नॉट फॉर वन डे आई डिडंट हैव दैट मेनी सीन्स विद मनोज सर. नॉट फॉर वन डे वाज आई मेड टू फील दैट इट्स माय फर्स्ट फिल्म और यूर अ न्यूकमर, व्हाट आर यू डूइंग हियर. एंड सेम विद मिलाप. आई थिंक ऑल थ्री ऑफ देम, एंड लाइक आई से, आई थिंक द राइट टीम फाइंड्स यू. यू कांट प्लान इट एंड do all of that, so I think I was really lucky to have the best team. Wow. My actors were the nicest that they can be to someone who was like, with John, I would always be like, John, where am I supposed to look? Aisha, there. Okay, great. Done, sorted. It was just a breeze. So I had a great time making the film, and so I think then it becomes easy. You're not worried about whether you're going to leave a mark or not. And congratulations on this great debut. Yeah, we just saw you on the big screen. All right, Manoj sir and John, aap dono ke liye ek hi sawal hai. You guys go a long way. Yeah, aisa saath mein badi sari filmein kari hain. So what do you have to say? Ye chemistry tab se leke ab tak kitna change hui ya kitna kya? Thoda sir controversial sa kuch do. Yeah, I'll just say one thing, that you know, when you're sharing the screen with Manoj Bajpai, he's an institution in acting. He's really, and his niceness is his humility. He's very easy, but I think he's, if not, then one of the greatest actors we have in Hindi cinema. Indeed. And I think he's absolutely fantastic. And just sharing screen time with him is very, very special. So, for people like me, it's like watching a film when you're watching Manoj Bajpai. That's a huge compliment, I would say. But you deserve every bit of it, Manoj sir. What do you have to say on your experience on this movie? अच्छा, मैं हिंदी में बोलूँगा नहीं तो काफ़ी लोग ट्रोल करेंगे कि बिहार का हो के हिंदी में बात नहीं करता है. बहुत ज़्यादा होता है मेरे साथ में ये. नहीं साहब, पहली बात तो ये कि जॉन से शुरुआत करें, तो जॉन के साथ आपने जाहिर सी बात है बड़ी सही बात की कि इसके पहले भी हम काम कर चुके हैं और वो अनुभव बहुत ही बढ़िया रहा था. जॉन अब्राहम के साथ में जो सबसे अच्छी चीज़ मुझे ये लगती है कि एक लाइन है, सफलता अंत नहीं होता है और असफलता अंत नहीं होता है. तो ये मान करके, ये विचार रख के चलने वाले आदमी हैं, जो कि बड़े कम लोग हैं, क्योंकि यहाँ पे फ्राइडे टू फ्राइडे लोगों के विचार बदलते रहते हैं, फ्राइडे टू फ्राइडे एटीट्यूड चेंज होते रहते हैं, लेकिन जॉन अब्राहम वही रहता है. ये एक कमाल की बात है जॉन अब्राहम की. एंड दैट इज़ वाई ही इज़ कम सो फार, एंड दैट इज़ वाई ही इज़ अचीव्ड वट एवर ही इज़ अचीव्ड टिल नाउ. सो एंड ऑल्सो, जब इस पूरी दुनिया में जहाँ पर नेपोटिज्म की बात हम लोग करते हैं, वहाँ एक आदमी है जो बाहर से बाहर बैठ करके पूरे अपना काम करता जा रहा है और लगातार सफल फिल्मों का हिस्सा होता जा रहा है. बट थैंक यू वेरी मच जॉन. मुझे हमेशा लगता है कि नाइसिटी और हार्डवर्क जो है कभी भी खाली नहीं जाती. इसका जीता जागता उदाहरण जॉन अब्राहम है. क्या बात है. और आयशा, वेलकम टू द वुड्स. ये डेब्यू कर रही हैं, इनकी शुरुआत है, तो आप जितने भी पत्रकार बंधु हैं, अगर आपकी तरफ से ताली होगी तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि बड़ी डिफिकल्ट दुनिया है, आपको भी पता है. भूषण जी, आपको मैं बहुत बाद में जाना, लेकिन आपके पिताजी से आशीर्वाद हमें मिला है और मिलता रहा है पहले जब थे वो. भगवान उनकी आत्मा को शांति दे. और तब से जो है आप लोगों के साथ में संबंध रहा, आपके साथ में उतना नहीं रहा जितना कि किशन जी के साथ रहा आपके पिताजी के जाने के बाद. और इसके, आप इस फिल्म में आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. आपका विश्वास, आपका सहयोग हमें मिला. निखिल को मैं 23 साल से जानता हूँ. 23 साल पहले ये सुधीर मिश्रा जी का असिस्टेंट हुआ करता था, तब से मैं काम मांग रहा था और अब 23 साल के बाद जाके काम दिया इसने मुझे. सो थैंक यू निखिल, थैंक यू वेरी मच. यू आर नॉट ओनली अ ग्रेट प्रोफेशनल बट ऑल्सो अ ग्रेट फ्रेंड, एंड आई ऑलवेज चेरिश द मेमरीज ऑफ दोज स्ट्रगलिंग डेज. अमृता खान मिलकर अभी ये मीनस मेरा अभी एसोसिएशन हुआ. इनके हस्बैंड जो हैं हमारे को प्रोड्यूसर हैं, मेरी अगली जो फिल्म आ रही है गली गुलियां, तो उस उनके द्वारा उसके उनके जरिए जो है इनसे जान पहचान हुई. आई जस्ट सो हैपन दैट यू नो शी इज़ प्लेइंग माई वाइफ इन दिस फिल्म. जाहिर सी बात है कि इनके हस्बैंड बहुत खुश नहीं हैं इस बात को लेकर, बट इन्होंने बहुत अच्छा काम किया है और जानी मानी अदाकारा हैं मराठी फिल्मों की.
मिलाप जवेरी के बारे में सिर्फ इतना कहूँगा, शूट आउट एट वलाला में इन्होंने मेरे लिए डायलॉग्स लिखे थे बड़े अच्छे अच्छे, और जब भी मैं जाता हूँ बाहर में तो कुछ एक डायलॉग्स मुझे जो है कॉलेजेस वगैरह जाता हूँ तो मैं अपने पर्ची रखता हूँ हमेशा, क्योंकि मुझे अपने डायलॉग्स याद नहीं रहते हैं। तो राजनीति का डायलॉग्स रखता हूँ, गैंग्स ऑफ वासेपुर का डायलॉग रखता हूँ, सत्या के रखता हूँ, उसमें शूट आउट एट वडाला का डायलॉग तो ज़रूरी रखना पड़ता है मुझे, क्योंकि इनके डायलॉग की वजह से जो है मुझे कितनी बार जो है मेरी मतलब बदनामी हुई है कि मुझे डायलॉग याद नहीं है। वो डायलॉग था क्या, क्या डायलॉग था, मैं जॉन को ही बोलता हूँ, बादशाह की गली में आके उसका पता नहीं पूछते, गुलामों के झुके हुए सर खुद ब खुद रास्ता बता देते हैं। टोटल सिटी मार। मैंने इनको कहा था कि यार यार तुम क्या मतलब श्योर हो कि तुम मुझे चाहते हो, क्योंकि यार मैं इस तरह की फिल्मों के लिए जाना नहीं चाहता हूँ। इन्होंने कहा कि नहीं भैया मुझे आप ही चाहिए, आपने शूट आउट वडाला में जिस तरह से बोला था मुझे आप ही चाहिए। बट थैंक यू मिलाप, थैंक यू वेरी मच। यू नो इन द स्पेस ऑफ मेन स्ट्रीम सिनेमा when I get these kind of films from Milap and Nikhil, I feel that I know I'm needed in this industry. Nito, I'm always walking on the fringe, you know, I'm not part of the so-called mainstream cinema. But whenever these kinds of offers come, I always feel welcomed. I feel that, you know, somewhere they are trying to make me part of it. So thank you very much, both of you. And John Abraham, it was again great working with you. Lots of laughter, lots of love. And thank you all, जो आप सब लोग यहाँ पे आए हैं, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। इस तरह के इवेंट हमेशा होते रहते हैं, हर दिन होते रहते हैं, लेकिन उसके बावजूद जब इतनी बड़ी गैदरिंग आप सामने देखते हो तो सर आपके सामने हमेशा झुक जाता है। थैंक यू, थैंक यू मनोज सर, थैंक यू सो मच फॉर दैट।